अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं सब? उम्मीद है आप सब खैरत से होंगे। ये है हंगवे ब्राहिमज़ई और ब्राहिमज़ई में एक जगह है, शंडवनी नाम है इसका। ये पेशावर से 100 किलोमीटर के फासले पर है। एक ज़बरदस्त जगह, एक हसीन जगह, एक नेचुरल ब्यूटी है। ये देखें, आप लोग दिखाएं, इसको दिखाएं ये जगह। ये देखें हसीन शाहकार कुदरत का, यहाँ खजूर के दरख्त के साथ साथ ये खूबसूरत चश्मे और हसीन नज़ारे। ये दिखाएं सबको ये हसीन नज़ारे। कैमरामैन दिखाएं ये सबको, ये हसीन नज़ारे दिखाएं, ये चश्मे दिखाएं, ये बागात दिखाएं, ये खजूर के दरख्त के साथ साथ ये कुदरत का हसीन शाहकार है। लेकिन बस हुकूमत की तवज्जो नहीं है, इसलिए यहाँ सियाह ज़्यादा तादाद में नहीं आते। ये दिखाएं, ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। मरी नारान का गान से ये कई दफ़ा कई गुना ज़्यादा बेहतर है। और यहाँ पे फ़ौरन ने भी विज़िट किया था एक दफ़ा। मैं ख़ुद उन लोगों के साथ मौजूद था। फ़ौरन ने ये जगह देख के बहुत पसंद किया। उन लोगों ने हमारे साथ बहुत वादे किए कि हम यहाँ पार्क बनाएंगे और ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन पता नहीं फिर गायब हो गए, इस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। इसलिए अब सब सोशल मीडिया के फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करें। ये देखें, यहाँ कुछ सियाह भी आए हैं। अभी हम आपको उससे भी मिलवाते हैं कि उसका क्या राय है इस जगह के बारे में। ये देखें, अस्सलाम वालेकुम। से आए हैं बहुत दूर से, आप लोग कहाँ से आए हैं? सलाम जी, हम इधर नज़दीक गांव से आए हैं, ब्राहिमज़ई से। अच्छा जी, कैसी लगी आपको ये जगह? हमें तो ये जगह बहुत अच्छी लगी और बस हमारी ख्वाहिश ये है कि हुकूमत की तरफ से अगर थोड़ी तवज्जो इस जगह को मिल जाए तो इधर बस सियाह भी बहुत ज़्यादा आएंगे। और ये कि एक मरी की जो वैल्यू बन चुकी है ना, तो मरी की वैल्यू इस जगह की भी बन जाएगी। लेकिन हम हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं, इल्तिजा करते हैं कि अगर थोड़ी सी तवज्जो इस जगह को मिल जाए तो ये जगह जो है सियाह के लिए बहुत एक अहम जगह बन जाएगी। ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी।